वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो जो है ना, ये इन 4 टॉप के साउंड टेस्टिंग का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं और ये है अपना DJ प्लस का 825 और इसको मैं आपको इसका वायरिंग दिखाता हूँ। सबसे पहले आप इसका वायरिंग देखिए। ये है अलग अलग चैनल के लिए। दोस्तों इसमें 725 लिखा है, इसमें ना जाइएगा क्योंकि ये हालांकि 725 का कैबिनेट है, लेकिन इसमें सिस्टम जो है 825 का डला हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से वायरिंग है। यहाँ से 2 टॉप अलग हो गया, यहाँ से 2 टॉप अलग हो गया और ये वायरिंग जो है आपका सीधा पहुँचा है अपना एम्पलीफायर पर। ये आप देख पाएंगे इस प्रकार से। और ये अपना LX 4500 है और इसमें हम चलाने वाले हैं इस 4 टॉप को। और यहाँ पर मैं आपको इसका बेस फील कराने का कोशिश करूँगा इस वीडियो में। और इफ़ेक्ट समझाने के लिए मैं यहाँ पर छोटा सा ये बॉटल है, ये आप देख सकते हो, ये बॉटल है और ये ड्रम है। ड्रम खाली नहीं है, देख सकते हैं आप, पानी भरा हुआ है इस पर। ठीक है, कई लोग क्या है कि खाली ड्रम पे ही डब्बा उछाल के बता देते हैं कि काफ़ी ज़्यादा बेस बन रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर हमने पानी भर रखा है, लगभग आधा पानी इसमें भरा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर ये 4 टॉप का क्वालिटी मैं आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से बजता है। ठीक है, तो लगा लीजिएगा अपना हेडफोन। साउंड टेस्टिंग से पहले मैं एक बार फिर से इसका वायरिंग आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, वीडियो पर बने रहिएगा, आपको काफ़ी मज़ा आएगा इसका साउंड टेस्टिंग सुनने में। तो आइए इसका साउंड टेस्टिंग सुनते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक बार फिर से वायरिंग दिखाना चाहूँगा साउंड टेस्टिंग से पहले। ये आप देख सकते हो, ये अपना 2 टॉप इसमें कनेक्टेड है, पर चैनल 2 टॉप चल रहा है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। और इसका वायरिंग आपका गया सीधा सीधा टॉप में, ये देखिए। और ये आपस में चारों टॉप कनेक्टेड हैं, ऐसे में आप ज़्यादा समझेंगे। ये देखिए, तो लाइव चला रहा हूँ, कहीं पे कोई कट नहीं कर रहा हूँ वीडियो को। यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉल्यूम जो है अपना 80%।
कैमरामैन जल्दी फोकस करो। मैं भी पहले जाऊंगा। तो दोस्तों ये देखा आपने इस वाले 4 टॉप का साउंड टेस्टिंग के दौरान आपने जब इसे हेडफोन लगाकर देखा होगा इस वीडियो को, तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा। और इस वाले 4 टॉप को जब हम चला रहे थे, जो कि यहाँ पर LX 4500 मशीन का हम यूज़ किए हैं, और इस मशीन पे काफ़ी अच्छा क्वालिटी मिल रहा था। जैसा कि आपने देखा यहाँ पर जो बॉटल है ना, ये बॉटल काफ़ी अच्छे से आपको इफेक्ट समझा रहा था कि किस हिसाब से यहाँ पर बेस जनरेट हो रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि DJ Plus का 825 प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। कई लोग बोलते हैं कि काफ़ी महंगा भी होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, महंगा है तो क्वालिटी भी है। तो यही चीज़ समझाने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा था छोटा सा। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो यहाँ पर हम बना रहे हैं 725 का, लेकिन ये 825 है। इसका कैबिनेट बस है 725 का, लेकिन स्पीकर सिस्टम इसमें 825 का डला हुआ है, ठीक है। तो अगर आप 825 का सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, मतलब DJ Plus का 800 वाट का ये टॉप अगर आप यूज़ कर रहे हैं, तो अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। या फिर 725 भी यूज कर रहे हैं तो उसका भी आप एक्सपीरियंस जो है अपना नीचे कमेंट सेक्शन में शेयर करें, ताकि जो भाई नए हैं ना और जिनको लेना होगा DJ Plus का टॉप, तो वो आपका कमेंट पढ़ के या आपका एक्सपीरियंस देख के वो इस टॉप को बिंदास खरीद सकते हैं। इसमें जो है 80 वाट का HF और 400 + 400 के 2 स्पीकर लगे हुए हैं। और स्पीकर का मॉडल है B15400, जो कि DJ Plus की तरफ से आता है। और केवल स्पीकर की प्राइस की बात करें तो स्पीकर जो है आपका मान के चलिए 5500 के आसपास मिल जाएगा। और अगर आप ये कंप्लीट टॉप लेते हैं जो कि 825 आता है, तो 825 का कंप्लीट टॉप जो है 62 मतलब 62,000 के आसपास आपको मिल जाएगा। 62 से 64,000 के अंदर आपको किसी भी डीलर जो कि DJ Plus के डीलर होंगे उनके पास ये उपलब्ध हो जाएगा। और अगर आप मेरे आसपास के रहने वाले हैं या मुझसे ख़रीदना चाहते हैं तो आप मुझे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको ये स्पीकर सिस्टम जो है मैं भी आपको भेज सकता हूँ। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये साउंड टेस्टिंग काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी और अच्छे नए वीडियो में। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।